ये शख्स 13 साल से रह रहा है हवाई जहाज के घर में। क्या आप जंगलों के बीच कैद में जिंदगी बिताने की हिम्मत कर सकते हैं? वैसे आप शायद नहीं, लेकिन इस इंजीनियर ब्रूस कैंपबेल ने बोइंग एरोप्लेन 727 को अमेरिका के जंगल में अपने घर में बदल दिया। चलिए इनके बारे में बताते हैं, मगर इससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ब्रूस कभी वाइफ नहीं चाहते थे, और ना ही बच्चे, और ना ही किसी प्रकार का लोन अपनी लाइफ में। और वो एक लग्जरियस जगह चाहते थे रहने के लिए, और उनके पास पर्याप्त पैसे थे कि वो $1 मिलियन में एक नॉन सर्विस प्लेन खरीद सके। इसलिए 2009 में उन्होंने एक हवाई जहाज को खरीदा और इसे एक शानदार रहने की जगह में बदल दिया, और तब से यह उनका हमेशा के लिए घर रहा है। कई लोगों ने सोचा कि यह विमान उतरा और यहाँ छोड़ दिया गया, लेकिन सच्चाई सामने आई कुछ बेहद आकर्षक। ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ में शेयर करिए जिनको इतने अलग ख्याल आते हैं ब्रूस की तरह।